नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रमाकांत है। मैं आयुर्वेद नेचुरोपैथी योग CCAT से हूँ। मैं आज आपको एक विधि बताने जा रहा हूँ दोस्तों, जो कि आयुर्वेदिक का सबसे सुंदर नुस्खा है। हम इसको घर में किसी भी समय बना सकते हैं और इसमें कोई ज़्यादा सामग्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जो कि हमारे घरों में ही मिल जाते हैं। रसोई घर में साधारणतः हमारे घरों में हल्दी, अजवाइन और आपका दालचीनी, आज के कोरोना के समय में तो सभी रखते हैं। इससे हमें क्या लाभ लेना है और हमें छोटे छोटे योग बना के हम अपने बीमारियों को कैसे घर से दूर रखें, अपने परिवार से दूर रखें, इससे रिलेटेड मैं एक छोटा सा योग बताने जा रहा हूँ, जिसमें हम चार सामग्री का इस्तेमाल किए हैं और वे खांसी और जुकाम के लिए बनाया गया है। जैसे कि पहले लेना है हमने तुलसी के पत्ते, आधे कप पानी में इसको बॉइल्ड कर लें, उस पानी को छान लें और फिर आधी चम्मच हल्दी लेना है, आधा चम्मच अजवाइन लेना है और 100 ग्राम गुड़ लेना है। 100 ग्राम गुड़, उसमें धीरे धीरे आंच में इसको बॉइल करना है। देखिए अभी हमारा खांसी, जुकाम, बलगम, सूखी खांसी के लिए ये दवा प्रिपेयर होने लगी है। देखिए हम जैसे जैसे गर्म करेंगे गुड़ अपने आप पिघलते हुए दिखेगा और बाद में जब ये पूरी तरह से बन जाए तो आपको ठंडा करके एक शीशे के जार में स्टोर कर लें। इसको सुबह 1 चम्मच और रात को मील के बाद 1 चम्मच लें। केवल और केवल 3 दिन में आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा और आप किसी भी दवाई के खाने से पहले आप इस दवाई को खाना पसंद करेंगे। और ये बिल्कुल नेचुरल वे है, इसमें कोई भी हानिकारक तत्व है ही नहीं। गुड़ में पोटेशियम मिलता है, अजवाइन में आपको बॉडी को वार्म रखता है अजवाइन, हल्दी एंटीबायोटिक है, जिंजर जिसे हमने ये देखिए जिंजर, अदरक को लिया है, इसको कद्दूकस करके हमने कद्दूकस किया और इस सूती कपड़े से निचोड़ लिया है। ये है उसका साबुत रूप अदरक का, ये है। अगर आपको ना पता लग रहा हो तो ये मैंने साफ दिखाया, अदरक है। 100 ग्राम अदरक, 100 ग्राम गुड़, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच अजवाइन और कुछ तुलसी के पत्तों का रस। केवल हमने 5 सामग्रियों से ही अपनी दवा बना डालनी है। इसी के साथ आपसे अलविदा चाहूँगा दोस्तों। नमस्कार।